गेमिंग कीबोर्ड भाई, ये देखो। तो भाई देख सकते हैं क्या ही जबरदस्त लुक का ये कीबोर्ड है। ये देखो, लो तोलो और ले जाओ माल, सिर्फ तोल कर ले जाओ माल। गेमिंग कीबोर्ड और भाई इस कीबोर्ड की खासियत ये है कि इसमें RGB लाइट्स लगी हुई है। कितना जबरदस्त। ये देखो, बॉक्स पैक, ले जाओ। तो भाई जिस किसी को भी चाहिए कीबोर्ड तो हमसे राब्ता करें। और ये देख सकते हैं कि जबरदस्त लुक वाला कीबोर्ड है भाई, इसमें मैग्नेटिक इसका लोगो लगा हुआ है।